कौन सी भैंस की चुवाई चल रही है? वाह भाई वाह, मोहम्मद रसूल, वाह वाह वाह। ये है हमारा असलम भाई, जो बछड़े घुमाता है सारा दिन, कभी इसके पीछे कभी उसके पीछे। माशाल्लाह। ये है हमारा गुलाम हुसैन भाई, जो उल्टी चुआई करता है, सीधी नहीं। और ये है हमारा भाई मोहम्मद मुल्ला। ये है असलम भाई, जो पीछे खड़ा होता है सारा दिन भैंसों के। आगे तो देखता ही नहीं है कि घास है इनके आगे या नहीं है, वैसे ही खाता रहता है, खुद भी भैंसों को भी खिलाता है।